तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। आई होप आप सभी लोग बहुत ही शानदार होंगे, बहुत ही ज़बरदस्त होंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपके लिए एक अनबॉक्सिंग लेके आया हूँ। अनबॉक्सिंग किसकी है, चलिए मैं आपको ये प्रोडक्ट दिखा देता हूँ। दोस्तों, ये प्रोडक्ट है बोया बाई M1 माइक, जो कि बेसिकली हम लोग आपका स्मार्टफोन में यूज़ कर सकते हैं। आप चाहो तो आपके पास अगर कैमरा है, DSLR है, उसमें यूज़ कर सकते हो, लैपटॉप वगैरह में यूज़ कर सकते हो, कई सारी चीज़ों में आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए इसी बोया बाई M1 की अनबॉक्सिंग करने वाला हूं और साथ में रिव्यू करूंगा कि ये जो माइक है ये मेरे बिल्कुल बेकार से माइक से कितना ज़्यादा बेहतरीन है, कितना ज़्यादा अच्छा है या नहीं अच्छा है, या आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। मैं टोटली बताऊंगा इस वीडियो में, और इस प्रोडक्ट की खासियत भी बताऊंगा कि इस प्रोडक्ट में ऐसा क्या खास है जो एक नए यूट्यूबर्स को लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, या फिर आप इसके बिना भी काम चला सकते हो या नहीं चला सकते हो। पूरी वीडियो में आपको बने रहिएगा, पूरी जानकारी दूंगा एक के बाद एक। तो वीडियो को लाइक करिएगा अगर वीडियो आपको पसंद आती है, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, ये है बोया बाई M1 माइक, जो कि एक लेवलियर माइक है, जो कि आपका ये कई सारी चीज़ों में यूज़ हो सकता है, जैसे कि स्मार्टफोन में जो कि मैं यूज़ कर रहा हूँ। साथ में आप इसको DSLR के साथ यूज़ कर सकते हो, कैमरास के साथ यूज़ कर सकते हो, लैपटॉप और PC के साथ भी इसको यूज़ कर सकते हो। इस माइक की यार सबसे बेस्ट खासियत यार यही है ना यार, कि ये सबके साथ फिट हो जाता है, सबके साथ आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो आज करेंगे हम इसकी अनबॉक्सिंग और देखेंगे भाई क्या है ऐसा इस माइक में जो हर एक यूट्यूबर्स के पास इस तरीके का या इस क्वालिटी का एटलीस्ट माइक होना ही चाहिए। क्योंकि क्या डिफरेंस पैदा होता है इस माइक और जो नॉर्मल मेरे पास है ये वाहिया सा क्या बोलते हैं माइक, इस माइक और इस माइक में क्या डिफरेंस है, और क्या इस माइक के बिना भी हम लोग काम चला सकते हैं कि नहीं, मैं सब कुछ बताऊंगा इस वीडियो में। इसकी अनबॉक्सिंग पहले देखते हैं। अगर वीडियो आपको पसंद है ना तो लाइक यार जरूर कर देना। तो दोस्तों, ये है आपके पास बोया बाई M1 माइक, ठीक है, जो कि आप देख रहे हैं ये इस तरीके का माइक है। देखिए, थोड़ा सा ये डब्बा ना जो पचक गया यार, बुरा मत मानना, क्योंकि मैंने इसको बैग में रख लिया था एक्चुअली में। जैसे मेरे पास पार्सल आया देन मैंने उसको बैग में रख लिया, देन वहाँ से थोड़ा सा साइड से पचक गया, ठीक है। तो दोस्तों, उसके लिए सॉरी। हाँ, ठीक है। नेक्स्ट आगे से इस बात का ध्यान रखूँगा। अब जब इसके आप इस साइड में आते हो तो आप देखते हो यहाँ पे आपको ये ब्लैक कलर की पट्टी पे लिखा हुआ है बाई M1, ठीक है। इधर देखिए ब्लू में है, इधर ब्लैक में है, और ये इधर कुछ लिखा हुआ है फॉर स्मार्टफोन, और आप देखिए रहे हो DSLR, ऑडियो रिकॉर्डर, इन सब PC के लिए लिखा हुआ है, ठीक है। और जब आप पीछे देखते हो, ठीक है, तो आपको यहाँ फीचर दिखाई दे जाएंगे। फीचर में क्या है, क्लिप ऑन माइक फॉर स्मार्टफोन, DSLR एंड कैमकॉर्डर, ठीक है, ऑडियो रिकॉर्डर, PC एक्सेट्रा, ठीक है। ओमनी डायरेक्शनल कंडेंसर माइक्रोफोन, हाई क्वालिटी कंडेंसर इन आइडियल फॉर वीडियो यूज़, लो हैंडलिंग नॉइस, और आपके साथ इसमें तरीके कई सारी चीज़ें लिखी हुई हैं कि फोम आपको है इसके अंदर, आपको LR44 की जो बैटरी लगती है छोटी सी, आपने देखा होगा, वो इसमें आपको मिल जाएगा, ठीक है। 1/4 मतलब 1:4 रेशियो का जो एडाप्टर है वो इसमें आपको मिलेगा, ठीक है। बाकी आपको नीचे भी इसमें कई सारी चीज़ें दी हुई हैं, ठीक है, कि आपकी जो इसके सिग्नल स्ट्रेंथ है वो क्या है, फ्रिक्वेंसी रेंज है वो 65 हर्ट्ज़ से लेकर के 18 हर्ट्ज़ किलो हर्ट्ज़ के बीच में है, और ओमनी डायरेक्शनल है, और साथ में आपका जो बैटरी टाइप है वो भी लिखा हुआ है, क्लिप दी है, क्या क्या चीज़ें इसमें दी हुई हैं वो सारी चीज़ें मेंशन है। और बात करें अगर कनेक्टर की, तो कनेक्टर इसमें 3.5 mm का मिल जाएगा, और 1:8 का भी मिल जाएगा, और जो 4 पोल गोल्ड प्लग्स आते हैं वो भी इसमें मिलेंगे आपको, ठीक है। जब आप इस साइड पे आते हो तो आपने ये देख ही लिया था, देन इस साइड पे वही चीज़ है जो इस साइड पे है, ठीक है। बस यहाँ पे इधर आपका बोया बाई M1 लिखा हुआ है, इधर ही बोया बाई M1 लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए करते हैं इस बॉक्स को अनरैप। वैसे तो ये डब्बा हो चुका है बहुत ही ख़राब, ठीक है, इसको करते हैं अनरैप। तो ये मैं देखता हूँ तो मुझे क्या क्या इस बॉक्स में मिलता है। तो भाई ये है पैकेट, जो मेन पैकेट है एक्चुअली में, मुझे जो 800 समथिंग रुपए, 850 के आसपास देने के बाद जो मिला है वो मेन ये है। देन आपको इसके अंदर यूज़र मैनुअल मिल जाएगा, इसको के रखते हैं किनारे, और साथ में भाई कुछ और है, हाँ है बिल्कुल है भाई, ये है एक वारंटी कार्ड, ठीक है। वारंटी किस चीज़ की मुझे देखना पड़ेगा यार, कितनी वारंटी मुझे मिली थी, मैंने इसको पढ़ा भी नहीं है, ठीक है दोस्तों। ये है इसका वारंटी कार्ड, रखते हैं इसको किनारे, रखते हैं डब्बा किनारे। अब आते हैं
यूज़र मैनुअल पे। यूज़र मैनुअल में यार इसका यूज़र मैनुअल है कि कैसे ये आपको जो ये है डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है किस तरीके से आपको इसको यूज़ करना है, कैमरा सेटिंग कैसे करनी है, स्मार्टफोन में कैसे सेटिंग करनी है, 3.5 mm कनेक्टर है वो कैसे करना है, पावर पैक यानी कि जो आपका बैटरी है वो आप कैसे इसमें इंसर्ट वगैरह करोगे, साथ ही आपको ये माइक वगैरह कैसे आप कॉलर में फिक्स करना है, ठीक है। टिप्स एंड नोट्स दिए हुए हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें इसमें दी हुई हैं, कैसे आप इसको मतलब अदर डिवाइस में यूज़ करोगे, कैसे कैमराज में यूज़ करोगे, ये सारी चीज़ें दी हुई हैं, ठीक है। इसको करते हैं किनारे। देन आते हैं मेन पैकेट पे जो कि हमारा मेन हाईलाइट है आज का, ठीक है। तो इसको करते हैं भाई, खोलते हैं, ठीक है। देखते हैं क्या निकलता है इसमें। ओह, ये है एक छोटा सा पैकेट जिसमें दी हुई है क्लिप, और फिर एक और पैकेट है जिसमें आपका आई थिंक क्या क्या दिया हुआ है, ये है आपकी एक बैटरी, ठीक है। ये है बैटरी, ये साथ में है आपका फोम, ठीक, और ये है आपका 1:8 का कनेक्टर जो कि आप DSLR और PC वगैरह DSLR वगैरह के लिए, कैमराज वगैरह के लिए यूज़ करोगे। तो इसको रखते हैं किनारे, इस फोम को रखते हैं किनारे, और ये क्लिप को रखते हैं किनारे, ठीक है। अब मेन करते हैं आगे की बात, ठीक है। इसमें जो मेन प्रोडक्ट है वो अब निकलने वाला है, और भाई ये इसी के साथ ये है आपके सामने बोया बाई M1 माइक, ठीक है। ये है इसका मेन माइक्रो पीस जिसको आप कॉलर वगैरह में लगाओगे, और साथ में इसमें आप इसको लगाओगे। उसका यूज़ मैं बताऊंगा, उससे पहले इसकी बात करते हैं बिल्ड क्वालिटी की यार। तो बिल्ड क्वालिटी की दोस्तों यार बात करें ना तो देखेंगे आप जो इसकी बिल्ड क्वालिटी यार मेरे हिसाब से मतलब आई थिंक काफ़ी ही बेस्ट है यार, काफ़ी बहुत ही ज़्यादा ही बेस्ट है, अच्छी है। मतलब जिस इस प्राइस रेंज में 800 की प्राइस रेंज में आई थिंक इससे बेस्ट मुझे नहीं लगता यार, मतलब बाइक आपको माइक मिल सकता है, ठीक है। इसकी जो वायर की लेंथ की बात करें, वायर की लेंथ जो अप्रॉक्स मेरे हिसाब से मान के चलिए कम से कम 3 मीटर तो होगी। मैंने इसको चेक नहीं किया बेसिकली कितनी होगी, 3 से 5 मीटर के आसपास इसकी लेंथ देख करके लग रही है कि 3 से 5 मीटर की लेंथ होगी। और ये जो बीच में आपका जो मेन दिया हुआ है इसमें आप देख रहे हो, इसमें यहाँ पे ऑन ऑफ का एक स्विच दिया हुआ है, ठीक है। ये इसमें आपको एक ऊपर कैमरा दिखाई दे रहा है और नीचे स्मार्टफोन, यानी अगर आपको जब DSLR में यूज़ करना है तो इसको ऊपर ऐसे कर देना है, और जब आपको स्मार्टफोन वगैरह में यूज़ करना है इसको ऐसे नीचे कर देना है, ठीक है दोस्तों। और चलिए और भी देखते हैं। ये इस साइड में इसमें आपका दिया हुआ है 3.5 mm का जैक, ये जो कि स्मार्टफोन वगैरह के लिए बेसिकली ईज़िली और बहुत ही बेस्ट वर्क करेगा, ठीक है। अब मेन बात करते हैं इसके मेन इस पैनल की, ठीक है। तो इसको करते हैं ओपन, खुल जा सिम। तो दोस्तों ये जो बीच में आप देख रहे हो, ठीक है, इसमें आप पुट करोगे ये वाली जो बैटरी है, इस बैटरी को, ठीक है दोस्तों। इसमें आपको क्या करना है, इस बैटरी को इंसर्ट कर देना है। बैटरी को इंसर्ट करने के बाद ऐसे कर देना है, वापस से इसको पैक, ठीक। देन आपको इस माइक को यानी कि ये जो है इसको अपने कॉलर के पास में इसकी हेल्प से यानी इसको ऐसे लगा लेना है, और लग जाए भाई, ये ऐसे लग गया है ये, ठीक है। और फिर ये जो क्लिप है आपको इस क्लिप को यहाँ पर फंसा देना है दोस्तों, इस तरीके से जी, ठीक है। अब ये क्लिप रेडी हो गई है आपके कॉलर वगैरह पे लगने के लिए, ठीक है। इस तरीके से इसको ओपन करके आप अपने कॉलर वगैरह पे इसको लगा सकते हो,
तो ये था दोस्तों क्विक अनबॉक्सिंग आपके लिए। चलिए इसकी बात करेंगे इसके बाद अगली वीडियो में हम इसके रिव्यू की, ये जो प्रोडक्ट है हमें कैसा लगा, इसका जो मतलब यूज़र एक्सपीरियंस यानी कि मेरा जो एक्सपीरियंस था वो इस माइक को लेकर के कैसा था, मुझे पसंद आया कि नहीं पसंद आया, या ये ठीक था या जो भी ठीक था वो मैं हॉनेस्टली आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों नई नेक्स्ट वीडियो के लिए यार आप लोग मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, और कोई कमेंट हो तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिएगा आपको अनबॉक्सिंग ये कैसी लगी। आगे भी ऐसी कुछ अनबॉक्सिंग देखना चाहते हो उसके लिए भी आप दोस्तों कमेंट कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। भारत माता की जय।